रसोल कर करीम आउदबिल्हि मन शेखवान बसमीम मेरे प्यारे भाई बुजुर्गों दोस्तों और प्यारी बहनों असल वरमी वबरक़ सदा खुश और आबाद रहें और हमेशा फूलों की तरह मुस्कुराते रहें आप लोगों को हो बे फ़याज़ टार टी वी की जानब से एक नई वीडियो के साथ हाजिर है मेरे भाईओ बुजुर्गों दोस्तों अल्लाह सुफ़ान ने हमें इस दुनिया में एक ख़ास मकसद के लिए भेजा है हमें दुनिया में रहने के लिए नहीं भेजा कि ये दुनिया हमारा मकसद है और ये दुनिया हमारा मुकाम है बल्कि ये एक गुजर गाह है हमसे पहले लोग गुजर चुके हैं अब मेरे भाई बुजुर्ग तो दोस्तों हमारे पीछे आने वालों की बारी है उनके लिए गुज़र गाह है और वो गुजरेंगे इस रास्ते से लेकिन इस रास्ते से गुजरने के लिए कुछ असूल अल्लाह करीम ने बंदों को दिए हैं और वो असूल जो हैं वह मोहम्मद सल्लाम की मुबारक तरीक़े हैं और मेरे भाई बुज़ुर्ग दोस्तों अल्लाह सुफ़न तारा के पाक अहकाम बंदा जो भी है वो कामयाब होना चाहता है और कामयाबी को अल्लाह करीम ने पूरे के पूरे दीन के साथ बांध के रखा हुआ है तो मेरे भाई बजुर्ग दोस्तों अब जो लोग उस कामयाबी को हासिल करने के लिए दीन के तबे हो जाते हैं आसम के मुबारक तरीक़े पर ज़िंदगी गुजारते हैं आज वसलम ने जिन चीज़ों का हुक्म दिया उसको फॉलो करते हैं और जिन चीज़ों को छोड़ने का हुक्म दिया उसको तर्क कर देते हैं तो ऐसे लोग कभी भी नाकाम नहीं होते तो जी हाँ हमारी आज की वीडियो जो है वो सब्र के बारे में है और अल्लाह करीम खुद अपनी पाक किताब में फ़रमाता है वयीन कि ए मेरे बंदो जब तुम्हें कोई प्रॉब्लम होती है कोई कंफ्यूजन होती है तो मुझसे मदद तलब करो सब्र और नमाज के साथ सबसे पहले सब्र की बात है और जो लोग साबरीन होते हैं सब्र करने वाले होते हैं वो बगैर पूछे सब्र के दरवाजे से जन्नत में दाखिल होंगे फरमाते हैं कि जन्नत के आठ दरवाजे हैं उनमें से एक दरवाज़ा जो है दरवाज़ा जो है सावरीन के लिए मुख्तस है जिसपे साबरीन बगैर पूछे सवाल जो आपके उनको दाखिल कर दिया जाएगा तो मेरे भाई बजो दोस्तों अपने वक़्त को कीमती बनाएं और अल्लाह के अहकाम को मोहम्मद सल्ला वसलम को बात तरीकों पे पूरा करने वाले बने आज जो आज जितने भी हमारे पे जो मसायब आ रहे हैं ये मुसीबतें हैं ये तकलीफ़ है ये आजमाइशें हैं और मेरे भाई अब बजुर्ग दोस्तों ये जो सैलाब वाला इम्तहान आया वो है काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि ये आजाब तो ये आजाब नहीं है मेरे भाई बजुर्ग को दोस्तों ये एक आजमायश है अल्लाह करीम हमें अपने अजाब से बचाए जिन लोगों पर आजाब नाजिल हुआ है मेरे भाइयों उनको अल्लाह करीम ने सफास्ती से मिटा दिया है तो आजाब नहीं है अल्लाह करीम हम इन आजाबाद से बचाए और इन इम्तिहानों में और इन आजमाइशी में अल्लाह पाक हमें कामयाबी फरमाए अल्लाह सुफ़ान तला देखता है कभी बंदे को इनफरारी तौर पर चेक करता है कभी इज्तमी तौर पर चेक करता है कि ये बंदा मेरा कितना फरमाबरदार है और कितनी फरमाबरदारी में आता है और ये कैसे कामयाबी हासिल करता है आया ये ना फरमारी में लगा रहता है या मेरी फरमा बरदारी में अगर ये चाहता है कि मेरी दुनिया की जिंदगी अच्छी हो और जो है मेरी ज़िंदगी डेवलप्ड हो अल्लाह के आप और ख़ुशियाँ हो दुनिया की भी और आखिर की भी जिंदगी सकून से हो तो फिर तो ऐसे चाहिए कि ये फरमाबरदार मेरी ज़िंदगी बसर करे तो मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों फरमादारों पर भी ना पर भी ये आजमाइशें आती हैं ये जो सैलाब की आजमाइश आई है काफ़ी सारे हमारे बहन भाई अपने घर बार छोड़कर कर छोटे छोड़ छोटे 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 सामान के सोर्स के साथ मेरे भाई बुजुर्ग अपने घरों से दर बदर निकले हुए हैं और पड़ाव डाला हुआ है मेरे भाई बुजुर्ग दोस्तों आप लोगों से ये अर्ज है कि परेशान नहीं होना और हमेशा सब्र इस्तलाल का पहाड़ बने बने रहना और सब्र का दामन न छोड़ना क्योंकि इसके बाद अक्रीब बहुत ही ज्यादा बड़ी फतः आप लोगों को मिलने वाली है बहुत बड़ी खुशी आपको मिलने वाली है बहुत ज़्यादा अल्लाह सुनान तौर की तरफ से बहुत अच्छा रिजल्ट आप लोगों को मिलने वाला है तो शैतान आप लोगों को इस मसाइब में इस आजमाइश में मेरे भाई बजुर्ग को दोस्तों आपको गलत करने की कोशिश करेगा आपको डाइवर्ट करने की कोशिश करेगा सीधे रास्ते से आपको गलत रास्ते पे गलत पट्टी पे डालेगा आपको नाफरमान बनाएगा आपको ना नाशुकर बनाने की कोशिश करेगा और मेरे भाई बुज़ुर्ग दोस्तों आपको और भी काफ़ी सारे गलत कामों में शायद ये जो है ये शैतान आपको घेरने की कोशिश करे तो आप लोगों को जो दर्जा मिला है जो मुक़ाम मिला है तो इसको आप लोगों ने मिस नहीं करना अगर आप लोगों ने सब्र के दामन को छोड़ दिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीकों को छोड़ दिया तो मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों काफ़ी नुकसान हो जाएगा आप लोग घाटे पाने वाले में से हो जाओगे तो ये जो आजमाइश थी इस पर अल्लाह का शुक्र करें जो लोग बच चुके वो भी अल्लाह करीम का बेनतहा शुक्र अदा करें और जिन पे ये मुसीबत या मसायब आ चुकी और उनके घर वगैरह गिर चुके और या उन्हें अपने घर घर बार छोड़ के निकले हुए हैं तो मेरे भाइयों बुजुर्गों दोस्तों वो इस पर सब्र करें और जो बच चुके हैं वो ये दुआ करें कि ए अल्लाह जिन मुसीबत में जिन तकलीफ़ों में हमारे ये बहन भाई फंसे हुए हैं इनकी मदद फरमा इनकी नुसरत फरमा इनकी ज़िंदगी आसान कर दे इनको बच्चों को दीनदार कर दे और दोनों जान की खुशियां नसीब फरमा और जिन मसाइब में ये फंसे हुए हैं इनकी पूरी पूरी मदद फरमा और ऐसे हालात से हमारी हिफाजत फरमा जिन हालात में ये फंसे हुए हैं उनसे हमारी हिफाजत फरमा और हमारी मदद फरमा तो मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों जब आप इस तरीके से दुआ मांगेंगे साथ साथ उनको सपोर्ट भी करेंगे अल्लाह सुफ़ी ताल की रजा के लिए उनके काम आएंगे उनके लिए जो ना खाने पीने का बंदोबस्त करेंगे जितना भी आपका बस है कुछ भी कर सकते हो आप उनके लिए आप मेरे भाई बुजुर्ग को दोस्तों उसका बाकायदगी से आप लोग को बहुत बड़ा अजर मिलने वाला है और स्पेशली ये लोग जिन पे ये चीज आ चुकी है और वो बेचारे जिनको फाइनेंशियली वो जो ना काफी लॉसेज हुए उनको तो मेरे भाई बुजुर्ग को दोस्तों हमारी उनके लिए यही दुआ है और उनको सबर की तकिन भी है कि सबर के दामन को मत छोड़िएगा शैतान गलत करने की कोशिश करेगा इसके बदले में शायद कुछ पता नहीं है कि जिस घर में या जिस आ, आ, मतलब जिस ऐश और आराम में आप लोग रह रहे थे वो आप लोगों के लिए सूटेड नहीं था उसमें को तकलीफ, कोई तकलीफ़ कोई मुसीबत आने वाली थी इससे बड़ी मुसीबत आने वाली थी अल्लाह करीम ने आप लोगों को शायद उस मुसीबत को मुसीबत से अवॉइड करने के लिए उससे आपको मेरे उस मुसीबत को टालने के लिए अल्लाह पाक ने छोट इस इस मसले में अल्लाह पाक ने आप लोगों को इस इम्तिहान में डाल दिया तो मेरे भाई बुजुर्ग को दोस्तों इस पर हमने सब्र करना है इस पर हमने शुक्र करना है तो मेरी यही ख्वास्त है कि अपने रास्ते को मत भूलिए अपने रास्ते को पकड़ के रखिए अल्लाह की किताब को पकड़ के रखिए ये तो आसमेश ऊपर से आती हैं हमने सब्र करना है और इस सब्र का बदला जो है जन्नत में है जन्नत है और अल्लाह सुफ़ान तआला की रज़ा है तो मेरे भाई बुजुर्ग को दोस्तों अपने वक्त को ज़ाया मत करें जिक्र करते रहें कुरान की तिलावत करते रहें अच्छाई करते रहें और आगे बढ़ते रहें मेरे भाई बुजुर्ग को दोस्तों यही कुछ कहना था कि अपने वक्त को कीमती बनाएं और आगे बढ़ते रहें अब तक के लिए इतना ही ज्यादा चाहता हूँ अलसल